तीन दिन 4 दिन रुक जाता फिर वैसा 4 दिन 3 दिन रुक जा फिर आ तो ये तो भाग रास्ता होते हैं। अभी के दिन से ऐसे हो रहा है? हाँ अभी के दिन से हो रहा है? हो ही रहा है जन्नत साथी दवाई चला रहे थे तो हो ही रहा है। दवाई चला रहे हैं कुछ बिहार से चला रहे हैं एकांगलों में दिखाया तो नहीं ठीक हुआ तब फिर बिहार बताया तब बिहार दिखाया तो बिहार से नहीं ठीक हो रहा तब तोरा ही अभी बिना पर्दू माँ करके टहले कुत्ता के लेके वही का लेके पर्दू में पानी के। अच्छा हम लोग के यहाँ तो ठीक हो जाएगा, वही हम देख ले रहे हैं कि कितना देर देर पे हो रहा है, ये देख ले रहे हैं। देवहू दवाई बढ़िया के तो नाम ठिकाना चला है। अरे ठीक हो जाएगा भाई, और तुरंत रोगी लेके आई भाई कहा बेचारा पहले देख ले रहे हैं, उसको रिकॉर्ड कर ले रहे हैं कि कितना देर देर पे हो रहा है। कितना दिन से ये कंटिन्यू चल रहा है ऐसे? ऐसे चल रहा है, दवाई खाते तो ठीक हो जाता था। अच्छा फिर गुजरात में 2 बार हुआ था तो दवा खाया तो ठीक हो गया था। घरे जब से वही रहा घरे आया जब से गोली खाता था कुछ काम में न करा है 1-2 दिन ठीक हो जाता है, फिर ऐसे चालू हो जाता है।